अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद करते हैं आप ठीक होंगे। आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। अच्छा जी, तो हम शहर गए थे, अभी रिफ्यूल किया है बाइक, और बाइक को चेक करने के लिए ज़रा चैन से आवाज़ आ रही थी, तो मैंने सोचा उसको चेक कर लें खड़े होके, ये ना हो रास्ते में प्रॉब्लम बने। शानी भाई के लिए केक लिया है शहर से, जो कि शानी भाई को बहुत पसंद है। और ये मैं जी शानी भाई, चलें? कहाँ जाएं? घर? चलो चलते हैं जी। अब हम जा रहे हैं घर की तरफ। हाँ जी शानी भाई, क्या कह रहे हो? वो देखो, वो रहा एक बंदा कुत्तों को खाना खिला रहा है। चलो जी, ठीक है। शानी भाई कैट वॉक करेगा। वापस आ जाओ, इधर इधर इधर। शानी शानी, हाँ हाँ आ रहा है। यार तुर्र की तरह चल रहा है जी, और तुर्र गाजी बना हुआ है। तलवार तो निकाल, तलवार। ऐसे वाह या अली, या अली। बस अच्छा जी, आज की वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें, बताएं हमारी वीडियो कैसी बनी। अल्लाह हाफिज़।